तो दोस्तों, गब्बर की शादी बिजली के साथ हो रही थी और गब्बर बिजली को माला पहनाने जा रहा था। तभी बिजली देखती है कि गब्बर के दांत टूटे हुए हैं, तो बिजली गब्बर को झापड़ चिपका देती है। तो गब्बर नीचे रखें आटे में गिरता है और वह सौंध जाता है। फिर बिजली के रिश्तेदार गब्बर को उठाकर लाते हैं और मेज पर बैठा देते हैं। फिर छोटा भोंदू रसगुल्ले खाने चलता है, तो बिजली का भाई आकर उससे रसगुल्ले छीन लेता है और वह रसगुल्ले ले जाकर गब्बर को खिलाने लगता है। और यह सब छोटा भोंदू देख रहा था। फिर छोटा भोंदू गुस्से में उठकर लात मारता है, तो गब्बर जाकर किसी लेटरीन में घुस जाता है। तो लेटरीन में बैठ चंपक उसके ऊपर लेट एक कर देता है और छिप जाता है। ऐसी ही मजेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।